जैसा कि कल मैंने आपको बताया था कि गोरी हीट में आई है और उसे आज सीमन लगवा ही दूंगा। तो सुबह मैंने डॉक्टर साहब को फिर से कॉल किया और बुला लिया। डॉक्टर साहब थोड़ा सा लेट हो गए थे, लेकिन कोई बात नहीं। गाय के हीट में आने के 12 से 18 घंटे तक का समय सही होता है फर्टिलाइजेशन के लिए। डॉक्टर साहब ने आकर देखा और चेक किया तो कहा कि आपकी गाय बिल्कुल प्रॉपर हीट में है और कंसीव करने के चांसेस भी काफी ज्यादा हैं। उनके पास सीमन सिर्फ जर्सी क्रॉस के ही थे, हालांकि उनकी मिल्क यील्ड भी अच्छी थी और वैसे भी हमारे यहाँ कोई ज्यादा काम ब्रीडिंग पर नहीं करता है, तो डॉक्टर्स के पास भी नॉर्मल सीमन्स ही होते हैं।